तो आज हम बाईपास करेंगे सैमसंग S8 गूगल अकाउंट बाईपास एंड्रॉयड 8.0.0। स्टार्ट करते हैं। वाईफाई कनेक्टेड है। ये आप देख सकते हैं गूगल लॉक लगा हुआ है। अब मोबाइल को पीसी से कनेक्ट करेंगे थ्रू केबल। ये आप देख सकते हैं और पीसी में ओपन करेंगे सैमसंग FRP 2020 टूल। ये आप देख सकते हैं। यहाँ से FRP बाईपास पे क्लिक करेंगे, ओके करेंगे। ये आप देख सकते हैं एडिटिंग इनको। ये अब यहाँ से व्यू पे क्लिक करेंगे। हमारे पास क्रोम ओपन हो चुका है। मैं मोबाइल की कैमरा को फिट करवा देता हूँ। अब यहाँ से एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू, नो थैंक्स। यहाँ सर्च करेंगे EFRP.me। आप देख सकते हैं। साइट को ओपन करेंगे। यहाँ से एंड्रॉयड 8 डाउनलोड करेंगे। और FRP बाईपास इसको डाउनलोड करेंगे। थोड़ा सा वेट करेंगे। ये गूगल अकाउंट मैनेजर इसे इंस्टॉल करेंगे, एक्सेस देंगे, इंस्टॉल करेंगे। ये हो गया। यहाँ से डाउनलोड्स पे जाएंगे, FRP बाईपास इसे इंस्टॉल करेंगे, इसे ओपन करेंगे, 3 डॉट्स पे क्लिक करेंगे, ब्राउज़र साइन इन करेंगे। अब यहाँ अकाउंट एंटर करेंगे। पासवर्ड में एंटर कर देता हूँ। पासवर्ड एंटर कर दी। तो यह हो गया। अब यहाँ से मोबाइल को रिस्टार्ट करेंगे। फोन रिस्टार्ट हो रहा है। फोन रिस्टार्ट हो चुका है। स्टार्ट पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट, एग्री ऑल। ये आप देख सकते हैं अकाउंट एडिट। Don't restore, next, protect your phone, no thank you, skip anyway, no thanks, okay।
Samsung account skip, don't restore, vanish. तो हमारे पास Samsung S8 FRP अनलॉक हो चुकी है। अबाउट फ़ोन, ये आप देख सकते हैं S8 सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन, एंड्रॉयड 8.0.0, Samsung एक्सपीरियंस वर्जन 9। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ढेर सारा ख्याल रखिए। खुदा हाफिज़।